एक घने जंगल के किनारे एक भेड़ अपने छोटे से मेमने के साथ रहती थी। वह अपने बच्चों को बहुत प्यार करती थी। वह हमेशा उससे खतरे से बचाने के लिए सतर्क रहती थी। उसी जंगल में एक बार एक शेरनी अपने शावक को जन्म देने के कुछ ही समय बाद चल बसी। शेर का बच्चा छोटा और कमजोर था और बिना माँ के वह असहाय हो गया था। भेड़ ने जब उस छोटे से शेर के बच्चों को देखा तो उसे उस पर दया आ गई। उसने सोचा, यह भी एक बच्चा है और क्यों ना इससे भी माँ के प्यार और देखभाल की ज़रूरत है। उसने शेर के बच्चे को अपने पास ले लिया और अपने मेमने के साथ उसे भी पालना शुरू कर दिया। अब दोस्तों क्या हुआ, आगे सुनो कहानी। पेड़ के संरक्षण में मेमना और शेर का बच्चा एक साथ बड़े होने लगे। भेड़ उन्हें एक जैसी देखभाल देती, एक जैसा सिखाती और दोनों को अपने साथ प्यार से रखती थी। चूंकि शेर का बच्चा भी एक छोटे मेमने के साथ बड़ा हो रहा था, वह खुद को मेमने जैसे ही समझने लगा। उसने भेड़ों की तरह घास खाना, डरपोक स्वभाव अपनाना और हमेशा झुंड में रहना सीख लिया था। शेर का बच्चा अपनी असली पहचान से पूरी तरह अनजान था। वह भी दूसरे मेमनों की तरह व्यवहार करता और अपनी माँ भेड़ से बेहद लगाव रखता था और बोलता भी इसी तरह। संगत का असर। एक दिन शेर का बच्चा और मेमना जंगल के किनारे चल रहे थे। तभी एक बड़ा और भयानक शेर वहां आ गया। उसकी दहाड़ सुनकर सभी भेड़ डरकर भागने लगे। भेड़ का मेमना और शेर का बच्चा भी डरकर छिपने की कोशिश करने लगा, लेकिन बड़ा शेर हैरान था। उसने देखा एक छोटा शेर जो दिखने में बिल्कुल वैसा ही है जैसे उसे होना चाहिए, वह भेड़ों की तरह डरकर भाग रहा है। बड़ा शेर जोर से दहाड़ा और शेर के बच्चे को पकड़कर रोका। उसने कहा, तुम क्या कर रहे हो? तुम शेर हो और शेर कभी डर कर नहीं भागते। छोटे शेर ने डरते हुए जवाब दिया, नहीं, मैं तो एक भेड़ हूँ। मैं हमेशा से यह भेड़ों के साथ रहा हूँ। बड़ा शेर हंस पड़ा। उसने कहा, तुम अपनी असली पहचान भूल गए हो। चलो मैं तुम्हारी असली ताकत और पहचान दिखाता हूँ। बड़ा शेर छोटे शेर को एक नदी के किनारे ले गया। उसने कहा, पानी में झांक कर देखो। जब छोटे शेर ने पानी में अपनी छवि देखी तो वह चौंक गया। उसने देखा वह बिल्कुल बड़े शेर जैसा दिख रहा है, ना कि भेड़ों की तरह। बड़े शेर ने कहा, तुम शेर हो, जंगल के राजा। तुम्हें डरने की जरूरत नहीं। तुम्हारे अंदर ताकत, साहस और आत्मविश्वास है। तुम अपनी असली पहचान को पहचानो। छोटे शेर ने पहले तो संकोच किया, लेकिन बड़े शेर ने उसे दहाड़ने के लिए प्रोत्साहित किया। जैसे ही उसने अपनी पहली दहाड़ लगाई, उसे अपनी ताकत का एहसास हुआ। उसने महसूस किया कि वह वास्तव में भेड़ नहीं बल्कि शेर है। छोटा शेर अपने भेड़ों के झुंड में वापस गया। उसने अपनी माँ भेड़ को धन्यवाद दिया। उसने उसे पाल पोस कर बड़ा किया, लेकिन वह समझ गया उसका स्थान जंगल में है, ना कि भेड़ों के बीच। भेड़ ने इसे भी समझ लिया। उसने कहा, मैंने तुम्हें अपनी संतान की तरह पाला, लेकिन तुम हमेशा से शेर थे। अब तुम्हें अपनी असली पहचान के साथ जीना होगा। छोटा शेर जंगल में अपने नए जीवन की ओर बढ़ गया, लेकिन उसने कभी भी भेड़ों को और अपने बचपन को नहीं भुलाया। उसने अपनी माँ के दिए गए संस्कार और सीख को अपने साथ रखा, लेकिन अपनी असली पहचान और ताकत भी स्वीकार कर लिया। यह कहानी हमें यह सिखाती है, हर व्यक्ति की एक अद्वितीय पहचान होती है। परिस्थिति चाहे कैसी भी हो, हमें अपनी असली क्षमताओं और पहचान को नहीं भूलना चाहिए।
कई बार समाज परिस्थितियाँ या हमारा डर हमें सीमित कर देता है, लेकिन जब हम अपनी ताकत और असली पहचान को पहचान लेते हैं, तब हम अपनी पूरी क्षमता के साथ जीवन जी सकते हैं। कहानी अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जब भी कोई नई वीडियो आएगी आप तक नोटिफिकेशन तुरंत पहुंचेगी। धन्यवाद।